सिम्बा क्यों बैठा है तेरे पास? आप क्यों बैठे हो मेरे पास? मटर नहीं आपको नहीं, सिम्बा को मत देना मटर। भैया भड़का रहा है, इसको पूरा नहीं, खाना है। खाना खा चुका है वो। क्या खाते रहेगा पूरे दिन वो? नहीं खानी उसे। दीदी को बना रहा उसके है दांत- सिम्बा के, मेरे को मटर खाना है। सिम्बू भैया आप भड़काओ मत, खानी आपको? मेरे को मटर खानी है। अच्छे से रहो, पहले मेरे पास पहले भैया से बोलो। खानी है आपको मटर? ठीक है, हाँ आप जाओ, खा लो, जाओ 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 जाओ, अब खाओ, अब खाओ। हाँ एक ही देना, लेकिन ज़्यादा मत देना। ये भैया भैया अब तो बीच बिल्कुल और खाना बिल्कुल है। नहीं आना इसके बाद। अरे सब्जी को क्या बनाएंगे फिर? हाँ, किसी का अच्छा जाओ ले लो। अरे जितने